थार वर्सेस ट्रैक्टर वर्सेस बस। मैं थार हूँ और मैं ट्रैक्टर हूँ और मैं बस हूँ। अगर मुझे पसंद करते हो तो सब्सक्राइब कर दो, और मुझे पसंद करते हो तो लाइक कर दो, और मुझे पसंद करते हो तो कमेंट में बस लिख दो। चलो देखते हैं कौन जीतता है। मेरा जन्म 2010 में हुआ था, और मेरा जन्म 1963 में हुआ था, और मेरा जन्म 2005 में हुआ था। मेरा इंजन 4 सिलेंडर 2184 सीसी 150 bhp का है, और मेरा इंजन 4 सिलेंडर 2980 सीसी 150 bhp का है। मेरा इंजन 4 सिलेंडर 3500 सीसी 140 bhp का है। मैं 17 लाख रुपया में बिकता हूँ, और मैं 6 लाख रुपया में बिकता हूँ। और तुम? भाई मैं तो 22.5 लाख रुपया में बिकता हूँ। मैं 155 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड में चलता हूँ, और मैं 31 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलता हूँ, और मैं 90 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलता हूँ। वैसे आपको क्या पसंद है, कमेंट करके बताओ।